तो जब हमने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग लैब बनानी हो ना, तो उसमें तमाम मशीनें जो इतनी महंगी नहीं होती, सिर्फ चंद एक जो एक्सपेंसिव होती हैं, बाकी सारी जो सस्ते सस्ते से टूल्स होते हैं 100 200 300 400, बस इस तरह में आपको सब कुछ जो मिल जाता है। सबसे पहले मैं आपको महंगी मशीनें बताता हूँ। तो सबसे महंगा जो है हमारे पास SMD रीवर्क स्टेशन होता है, उसके बाद हमारी पावर सप्लाई होती है, और तीसरा जो है सोल्डरिंग आयरन। सोल्डरिंग आयरन सस्ते में भी अच्छा आपको मिल जाता है, बट अगर आप अच्छी क्वालिटी का लेंगे तो थोड़ा सा महंगा आएगा, लेकिन फिर भी इसमें सस्ते से आपका काम चल जाएगा। ये DSO है, DSO हर बंदे की ज़रूरत होती नहीं है, और मल्टीमीटर भी सस्ता सा आपको मिल जाएगा। बाकी ये जो छोटे छोटे टूल्स हैं, सोल्डरिंग पेस्ट है, फ्लक्स हैं, टेप है, ये भी आपको जो है सस्ती सस्ती ही चीज़ें मिल जाती हैं। इसके अलावा माइक्रोस्कोप है, वो इनिशियली आपको ज़रूरत नहीं होती, बट महंगी आइटम है। इसके अलावा ये जो सक्शन वाला हीटिंग मशीन है, ये भी महंगी होती है, बट शुरू में आपको ज़रूरत इसकी भी नहीं होती।